दोस्तों यह जादुई सुई रोड के बीचों बीच धसी हुई होती है और तभी उस पर एक कार चढ़ जाती है और कार पंचर होने लगती है और अब वह सुई वहां खड़े आदमी के पास गुजरते हुए एक दीवार में घुस जाती है और यह लड़का सुई को दीवार से निकाल देता है और दीवार पंचर भी होने लगती है और अब दोनों लड़के सुई को लेकर लड़ाई करने लगते हैं और गलती से वह सुई इस आदमी के हाथों में घुस जाती है और तभी वह आदमी सुई को निकालने लगता है और अब यह आदमी भी पंचर होने लगता है और यह लड़का इस सुई को आदमी के शरीर से निकाल कर देखने लगता है और अचानक वहां रोड पे बस आ जाती है और लड़का सुई को बस में छुपा देता है और बस भी पंचर हो जाती है और अब दोनों फैसला करते हैं कि इस सुई को हवा में उड़ा देंगे और वह एक गुब्बारे के साथ बांधकर सुई को हवा में छोड़ देते हैं और सुई धीरे धीरे ऊपर जाने लगती है और दोनों लड़के खुश होने लगते हैं। लेकिन तभी सुई अचानक जमीन पर आ गिरती है और जमीन के अंदर गिर जाती है और दोनों लड़के में से एक लड़का सुई को जमीन से निकाल लेता है और भागने लगता है। लेकिन तभी वह देखता है कि सभी बिल्डिंग धीरे धीरे पंचर होने लगी है। ऐसे ही करते करते पूरी पृथ्वी अंतरिक्ष में चली जाती है।